اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدي میرے بچوں آج ہم لوگ میتھمیٹکس نائنتھ کلاس چیپٹر نمبر ون کا لیکچر نمبر 13 سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور آج کے اس لیکچر میں ہماری بات چیت جو ہوگی اس میں فرسٹ آف آل تو ہم لوگ ریکال کریں گے ملٹیپلیکیشن آپ کے نمبر ود میٹرکس کو یا کسی اسکیلر کے ساتھ کسی میٹرکس کے ملٹیپلیکیشن کو اینڈ دین ہم بات کریں گے ایسوسیٹیو لا ایڈیٹیو آئیڈینٹی سن رہے نہیں سن رہے ایڈیٹیو یونیورس کی بات کریں گے سو فرسٹ آف آل دیکھیں جی کل میں نے آپ کو ایگزامپل دی تھی کہ آپ کے پاس ایک میٹرکس ہے اے ٹھیک ہے آپ سے کہہ دیا جاتا ہے کہ ٹو اے فائنڈ کیجیے تو حضور والا ٹو اے کا مطلب میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ اے پلس اے ٹو اے ہوتا ہے مطلب اے کو دو دفعہ ایڈ کرنا ہے آپ کو یہی تھا تو میں نے کیا کہا تھا آپ کو اے کی ویلیو دو دفعہ اس کے اندر انسرٹ کر دو اس کو ایڈ کر لو تو آپ کے پاس جو چیز آئی تھی وہ یہ آئی تھی ایسا ہی ہے پھر میں نے آپ کو 3A کا بتایا کہ 3A کا کیا مطلب ہے 4A کا کیا مطلب ہے 5A کا کیا مطلب ہے 3A کو تین دفعہ ایک کو ایڈ کرنا ہے تین دفعہ ایک کی ویلیو پٹ کرنی ہے اور اس کو ایڈ کرنا ہے آپ کو یہ ریزلٹ آئے گا کلیئر ایک تو یہ ہے کہ آپ لانگ اسٹیپ کریں اور ایک کیا ہے کہ آپ 3A لکھیں میری بات سمجھ آ رہی نہیں آ رہی یہاں پہ ایک اسٹیپ ہے یہاں پہ 3 ابھی تو میں نے ڈائریکٹلی 3 ملٹی پلائی کر دی ہے نا اسٹیپس یہ دیکھیں دیکھ اب 2A لکھا 2 لکھا اے کی ویلیو ڈالی سن رہے ہیں اب 2 اندر جا کے سب سے ملٹی پلائی کرنا شروع کیا تو کیا چیز بنے گی 2 اندر 2 2 0 دا 0 2 0 دا 0 2 5 دا 10 مسئلہ اور یہ دوسرا میں نے چارٹ پہ کر کے دکھایا پھر میں نے کہا 5A کیا ہے تو 5 دفعہ کو ایڈ کرو گے یہی ہوگا نا تو بیٹا جی یہ تو میں نے کہا تھا کہ لانگ پروسیس ہم نہیں کریں گے ہم ڈائریکٹ کریں گے 3 سے ملٹی پلائی کر دیں گے اب یہ جو ہے لیٹ کے بی اے ریئل نمبر کے کیا کے کوئی نمبر ہے جیسے میں نے 5 سے ملٹی پلائی کیا 2 سے کیا 3 سے کیا ہاں تو کوئی نمبر ہے یہ سمجھ آیا اس کو یوں بھی لکھ سکتا ہوں سمبولیکلی لیٹ کے بلانگس ٹو ریئل نمبر یہ پورا جملہ لکھنے کی بجائے اگر آپ یہ بات لکھ دیں تو یہ بات پوری ہو جاتی ہے ملٹیپلیکیشن آپ کے وتھ اے میٹرکس اے مینس کہ کے کی اے کے ساتھ ملٹیپلیکیشن کا مطلب ہے کیا مطلب ہے ملٹیپلائنگ ایچ انٹری کیا کرنا آپ نے ہر انٹری کو ہر ایلیمنٹ کو کس کے ساتھ ملٹیپلائی کر دینا کے ساتھ اب یہ 3 تھا تو اگر کے ہے تو پھر کوئی نمبر ہی ہوگا نا کے ہر انٹری کو آف دا میٹرکس وتھ کے اینڈ آبٹیننگ اے نیو میٹرکس ہمیں کب مل جائے گا ایک نیا میٹرکس مل جائے گا کے اے اب کے کی جگہ اگر 2 ہو تو 2 ہے اگر 3 ہو تو 3 ہے اگر 4 ہو تو جو نمبر ڈالو گے وہ والا میٹرکس آپ کو مل جائے گا جی نہیں آپ کے پاس یہ میٹرکس ہے کیا اے اگر کے کی ویلیو -2 لے لوں تو کیا فائنڈ کرنا -2 ہے -2 ساتھ اے لکھا ایکول ڈالا -2 کے بعد اے کی ویلیو ڈال دی اب -2 کو اندر لے گیا سب سے ملٹی پلائی کے دیکھو -2 ملٹی پلائی 1 -2 ملٹی پلائی -1 ٹھیک ہے یہاں آپ بریکٹس انسرٹ کریں ٹھیک ہے بچو یہاں تک کسی کو مسئلہ ہو مجھ سے پوچھو کلیئر ہے پھر اس کے بعد ہم نے ان دونوں کو ملٹی پلائی کرنا نمبرز کو تو پہلے سائنس کو دیکھیں گے جب سائنس ڈفرینٹ ہوں گے آنسر مائنس میں آئے گا یاد آیا
माइनस प्लस मल्टीप्लाई किया यहाँ से माइनस टू आ जाएगा, दोनों के साइन सेम होगा से प्लस टू आएगा, साइन डिफरेंट है माइनस एट आएगा, साइन डिफरेंट है माइनस फोर आएगा, साइन सेम है प्लस टू आएगा, जीरो के साथ मल्टीप्लीकेशन आंसर जीरो आएगा, टू आएगा, माइनस सिक्स आएगा, माइनस फोर आएगा, क्लियर हो गया। अब क्या ए दे दिया का फोर ए पॉइंट करके तो क्या करोगे, फोर लिखोगे, ए लिखोगे और फोर से हर एंट्री को मल्टीप्लाई कर दोगे, फोर को सेवन से किया, सिक्स से किया, टू से किया, जीरो से किया, सेवन से किया ट्वेंटी एट आया, सिक्स से किया ट्वेंटी फोर आया, टू से किया एट आया और जीरो से किया तो आंसर जीरो आ गया, क्लियर हुआ। अब माइनस वन से करेंगे, ए ये है, माइनस वन से ए को मल्टीप्लाई किया, माइनस वन मल्टीप्लाई सेवन, ठीक है, माइनस वन मल्टीप्लाई सिक्स, माइनस वन मल्टीप्लाई टू, माइनस वन मल्टीप्लाई जीरो, तो क्या आ जाएगा, माइनस सेवन, साइन डिफरेंट मल्टीप्लाई आंसर माइनस में आएगा ना, माइनस सिक्स, माइनस टू, जीरो। आपने किया क्या, आपने सारों के साइन चेंज कर दिए, नेगेटिव फाइंड करते हुए यही करते हो ना जी। तो असल में जब आप नेगेटिव फाइंड करते हो आप मैट्रिक्स की हर एंट्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हो, आज इस बात समझो कि नेगेटिव आप ए फाइंड करने का मतलब है कि आप मैट्रिक्स की हर एंट्री को किससे मल्टीप्लाई करोगे, माइनस वन से मल्टीप्लाई करो। अभी भी बात नहीं समझे, अब उसूल समझ आया कैसे क्या चीज चल रही होती है उसके अंदर। नेक्स्ट देखो बेटा, अब आपको ए दे दिया, बी दे दिया, सी दे दिया, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जिसे हम एसोसिएटिव लॉ के नाम से याद करेंगे। अब एसोसिएटिव लॉ हमें क्या बताता है, पहला सवाल तो ये है, अभी तक तो आपने दो मैट्रिसेस को ऐड करना सीख लिया या नहीं, अभी तक आप लोगों ने दो मैट्रिसेस को ऐड करना सीख लिया, यही किया या नहीं किया, किया ना। अब मेरी बात को जरा गौर से सुनिएगा, जब आपको दो मैट्रिसेस ऐड करने आ गए हैं या नहीं, जब आपको दो मैट्रिसेस ऐड करने आ गए हैं तो भाई अगर दो से ज्यादा मैट्रिसेस को ऐड करने का आपको कह दिया जाए तो फिर लायहा अमल क्या होगा, फिर तरीकाकार क्या होगा, फिर किस तरीके से मैट्रिसेस को जमा करोगे, तो ये एसोसिएटिव लॉ आपको जवाब देगा कि जब आप मैट्रिसेस को ऐड कर रहे हो तो पहले कोई से दो मैट्रिसेस को ऐड कर लो, ठीक है, और फिर उसका आंसर तीसरे के अंदर ऐड कर लो, आपका रिजल्ट आएगा, या पहले आखिरी दो को ऐड कर लो फिर पहले में ऐड कर लो, चाहे देखो ना ए प्लस बी प्लस सी लिखा हुआ है, चाहे पहले आप ए और बी को ऐड करके उसका रिजल्ट सी में ऐड कर दो, या बी और सी को पहले ऐड करके उसका रिजल्ट ए में ऐड कर दो, आपका रिजल्ट सेम आएगा और वही सम होगा, बात समझ आई नहीं है, जब ये दो मैट्रिसेस ऐड हो जाएंगे तो रिजल्ट एक मैट्रिक्स मिलेगा, उस मैट्रिक्स को इसके साथ ऐड कर दोगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। सिमिलरली जब इन दो को आप ऐड कर लोगे, जब इन दो को आप ऐड कर लोगे तो जो रिजल्ट आएगा उसको आपने किस में ऐड कर देना, इस तीसरे मैट्रिक्स में ऐड कर देना, उसको आपने किस में ऐड कर देना, इस तीसरे मैट्रिक्स में बेटा ऐड कर देना, मसला किसी लो जी। अब ये करना कैसे है, तो क्या करेंगे, मैट्रिसेस की वैल्यूज लिखी हुई है, देखो तो अभी हम क्या शुरू करने जा रहे हैं, एसोसिएटिव लॉ, अब गौर से सुनना, क्या है एसोसिएटिव लॉ, ए प्लस बी प्लस सी, ए क्या कहा जा रहा है, पहले चाहे इन दो को ऐड करके रिजल्ट सी में ऐड कर दो या इन दो को ऐड करके रिजल्ट ए में ऐड कर दो, यू विल हैव द सेम रिजल्ट, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। अब हमने इसको वेरीफाई करना है, बंदा आपको तीन मैट्रिसेस दे के कह दे वेरीफाई द एसोसिएटिव लॉ तो आप क्या करेंगे, सवाल समझ आया नहीं यार, जब कोई बंदा आपको तीन मैट्रिसेस दे दो के वेरीफाई एसोसिएटिव लॉ तो हम पहले क्या करेंगे, एसोसिएटिव लॉ लिखेंगे और फिर सॉल्यूशन लिखेंगे और यहां से पकड़ेंगे कौन सी साइड, लेफ्ट हैंड साइड, क्लियर हो गया उमर, समझ आया। अब पहले किसकी वैल्यू डालेंगे, ये देखें ये ब्रैकेट डाली और अंदर वैल्यू डाल देंगे पहले किसकी, ए की, कुछ बात समझ आई नहीं आई, दोबारा से सुन,
आप ये काम ऐसे भी कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लिखा और लिख दिया नीचे ए प्लस बी प्लस सी, पहले ब्रैकेट शुरू हो रही है डाल दी, आगे किसकी वैल्यू डाल दोगे ए की। अब ए की क्या वैल्यू थी आपके पास 1001, यही थी 1001, आगे क्या आएगा प्लस, फिर बी की वैल्यू आएगी, बी की क्या वैल्यू है 0001, ब्रैकेट बंद, प्लस सी की क्या वैल्यू है 1111. अब पहला काम क्या करना है, जहां ब्रैकेट लगी है पहले उसको सॉल्व करना, तो क्या लिखूंगा ए प्लस बी प्लस सी। अब जैसे मैं इनको ऐड करता हूं क्या आ जाएगा 1 plus 0 0 plus 0 0 plus 1 plus 1 1 1 1 1. मसला किसी को, अब ये क्या चीज बन जाएगी, वन प्लस जीरो वन होता है, जीरो प्लस जीरो कितना होता है जीरो, टू प्लस वन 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 वन, फिर वही तरीका जो ऐड करने का है, वन प्लस वन जीरो प्लस वन जीरो प्लस वन, ऐसे ही आएगा। अभी दोबारा से ए प्लस बी प्लस सी, वन प्लस वन जीरो प्लस वन जीरो प्लस वन टू प्लस वन, ब्रैकेट कर दी क्लोज। टू आ जाएगा, एक तो बेटा है ब्रैकेट खोल के आपने फिर सॉल्व करें, मेरी बात समझ आ रही है, क्योंकि कब आप अभी में साइंस होते हैं तो फिर वो प्रॉब्लम करते हैं, अभी तो मैं सब छोड़ रहा हूँ ना, ब्रैकेट्स ओपन करके इस साइन के जरिए से, टू आ गया वन आ गया वन आ गया थ्री आ गया, ये आपकी क्वेश्चन नंबर वन हो गई। अब आप राइट हैंड साइड लिख लें और क्या लिख लें ए प्लस बी प्लस सी। अब पहले ए की वैल्यू डाल दें 1001, फिर उस दूरी वाला आप किसकी वैल्यू डालेंगे बी की वैल्यू, और बी की क्या वैल्यू है 0001, फिर उस दूरी वाले आप सी की वैल्यू डालेंगे 1111. क्लियर हो गया, ब्रैकेट कर दी क्लोज हमने। अब पहला काम क्या करेंगे, वन जीरो जीरो वन प्लस, अब इनको जमा करना शुरू करेंगे, जीरो प्लस वन जीरो प्लस वन अब ये बाहर के ब्रैकेट अगर आप ना भी लगाएं तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि मैट्रिक्स एक बन चुका है। अब इन्हें ऐड कर लें, वन आएगा ठीक है, वन आएगा टू आएगा, ऐसे ही है ना, दिस इज ऑल्सो वन। सो वन जीरो जीरो वन
1 1 1 2 अब आप इन्हें ऐड कर लें दोबारा से जी हसनैन क्या करेंगे अभी लिखवाओ हसनैन जरा ऊंची से जल्दी से 1 प्लस ये 1 लिखा बीच में ये प्लस डाला फिर ये 1 डालेंगे 1 प्लस 1 फिर 0 प्लस 1 इसकी पोजीशन पे ये है बीच में क्या आ जाएगा प्लस फिर क्या डालेंगे 0 प्लस 1 इस 0 के साथ इसको फिर 1 प्लस 2 वैसे तो उसूल ही है कि आप पहले ब्रैकेट्स को ओपन करें वन प्लस वन जीरो प्लस वन टू टू आ गया वन आ गया वन आ गया अब इसको इक्वेशन नंबर 2 का नाम दे देते हैं अब आप चेक करें कि ये जो इक्वेशन नंबर 1 में मैट्रिक्स लिखा हुआ है ये ऑर्डर क्या 2/2 इसका ऑर्डर क्या 2/2 ऑर्डर सेम है फिर देखें मैचिंग पोजीशन एलिमेंट इसका पहला एलिमेंट 2 इसका भी 2 इसका 1 दूसरा इसका भी 1 इसकी दूसरी रो का पहला एलिमेंट 1 इसका भी 1 इसकी दूसरी रो का दूसरा एलिमेंट 3 और इसका भी क्या 3 मैट्रिसेस सेम है तो अब आप लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 क्या लिख सकते हैं कि a प्लस b प्लस c इज सेम एज a प्लस b प्लस c ठीक है क्लियर हुआ सो लेफ्ट हैंड साइड किसके बराबर आ गए और क्या हुआ एसोसिएटिव लॉ इज वेरीफाइड मसला किसी वेरिफिकेशन हो गई लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के इक्वल आ गई ये नहीं तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि वेरीफाई एसोसिएटिव लॉ या मैंने यही किया क्लियर हुआ नहीं हुआ वही वैल्यूज डाली इनको एड अप किया और सिमिलरली आगे फिर राइट हैंड साइड लिखी इनको एड अप किया तो रिजल्ट वही आया चेक कर लें 2113 सिमिलरली एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन ये किसका इज वेरीफाइड उसकी वेरीफिकेशन हो गई है कि जो एडिशन है उसमें एसोसिएटिव लॉ होल्ड करता है कि अगर 3 मैट्रिसेस को आप ऐड कर रहे हैं तो पहले कोई से 2 को आप ऐड कर लें और रिजल्ट को तीसरे में ऐड कर दें से कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे जी ये बताएं कि मैं 1 में कौन सा नंबर ऐड करूं कि मेरे पास आंसर 1 आ जाए क्या ऐड करूं यहां 0 ऐड करूं अब इन दो स्टेटमेंट्स का क्या मतलब है सेम मतलब है सेम मीनिंग है क्या कि 1 प्लस 0 हो या 1 दोनों स्टेटमेंट्स सेम मीनिंग रखती हैं ये जो 0 है हमेशा से या हमेशा 1 के अंदर ऐड हो रहा है आप लिखें या ना लिखें क्लियर हुआ नहीं हुआ ये जो स्टेटमेंट आपने लिखी है असल में ये स्टेटमेंट है एडिटिव आइडेंटिटी ये एक ऐसा नंबर होता है जिसको किसी दूसरे नंबर में ऐड देखिए 2 है ना मैं 2 प्लस 0 लिखूं या 2 लिखूं मसला नहीं है समझ आया नहीं यार एक ऐसा नंबर जिसको किसी दूसरे नंबर में ऐड करने से नंबर चेंज ना हो ऐसे नंबर को मैथमेटिक्स की दुनिया में एडिटिव आइडेंटिटी कहते हैं क्लियर हुआ अब मैं आपके सामने एक मैट्रिक्स लिखता हूं ए क्या है 1 2 3 4 मैं आपसे कहता हूं मुझे बताओ मैं ए में क्या ऐड करूं क्या कि मुझे वापस मैट्रिक्स ए मिल जाए क्या चलिए मैं ए की वैल्यू पुट करता हूं 1 2 3 4
प्लस क्या ऐड करूं, किस ऑर्डर का मैट्रिक्स ऐड करना पड़ेगा, जो इसका ऑर्डर है वही ऑर्डर होना चाहिए, तो क्या ऐड करूं इसके अंदर कि वापस यही आ जाए ए। यहां पे क्या लिखूंगा जीरो, यहां पे भी जीरो, यहां पे भी जीरो, तो क्या बन गया, ये मैट्रिक्स जो है ये एडिटिव आइडेंटिटी है। क्या है? क्लियर हो गया? ये मैट्रिक्स एडिटिव आइडेंटिटी किसकी, इस ए की। इसकी प्रॉपर्टी क्या है कि आप इसको ए में ऐड करते हैं ए की वैल्यू चेंज नहीं होती। समझे नहीं समझे? अब मैं आपके सामने एक मैट्रिक्स लिखता हूं बी, वन टू है, बताया जी बी में कौन सा मैट्रिक्स, किस ऑर्डर का मैट्रिक्स ऐड करूं, इसका ऑर्डर क्या है। ये मैट्रिक्स नल था ना, किस ऑर्डर का था, टू बाय टू का, क्योंकि ए का अपना ऑर्डर टू बाय टू था। इसका ऑर्डर कितना है, वन बाय टू, तो वन बाय टू का आप नल मैट्रिक्स इसमें ऐड करें। क्लियर है? बी की वैल्यू डाल दी वन टू, प्लस क्या आ जाएगा जीरो जीरो, इसका ऑर्डर वन बाय टू है, इसका ऑर्डर भी वन बाय टू है। मसला किसी को नहीं है? अब उजरे वाला बी प्लस वन टू इज इक्वल टू वन प्लस जीरो, कितना हुआ, वन ही रहेगा ना, टू प्लस जीरो कितना हो जाएगा, टू ही रहेगा ना, तो क्या है वन और टू, रिजल्ट आ गया। ये क्या है कि बी में आप इस मैट्रिक्स को बेशक आप ऐड कर लें, बात समझ आई नहीं आई, ऑर्डर इसका ये है, बी बी रहेगा, बी चेंज, बी प्लस क्या रहा, बी रहा। ऐसे मैट्रिसेस को हम लोग एडिटिव आइडेंटिटीज कहते हैं। अब यहां पे एक बात आपकी याद रखनी है कि जिस ऑर्डर का मैट्रिक्स होगा उसी ऑर्डर का नल मैट्रिक्स उस मैट्रिक्स की एडिटिव आइडेंटिटी होगी। ऑर्डर आपको पता है, एडिशन के लिए ऑर्डर सेम होना चाहिए, कंडीशन है। नहीं समझ आया हुजूर वाला? यही एक टॉपिक है जो मैंने आपको क्लेरिफाई करना था कि ये आपका ए है, इसमें आपने टू बाई टू का मैट्रिक्स नल मैट्रिक्स ऐड किया, रिजल्ट वापस ए आएगा। देख रहे हैं आप, क्लियर हुआ नहीं हुआ? ये आपका मैट्रिक्स है ए, जिसके अंदर आप क्या कर रहे हैं, नल मैट्रिक्स को ऐड कर रहे हैं, वापस ए ही आ रहा है। मसलन ये आपका मैट्रिक्स है ए, क्लियर हुआ? अब आपने कहा ये बी है, बी तो बी एडिटिव आइडेंटिटी अगर होगा तो क्या आंसर आएगा, वही मैट्रिक्स वापस आएगा। अब बेटा एक नया कॉन्सेप्ट है एडिटिव इनवर्स का। किसका? एडिटिव इनवर्स का। एडिटिव आइडेंटिटी समझ आ गई? एडिटिव इनवर्स क्या है, अब मेरी बात गौर से सुनना। पहले नंबर्स में एक एग्जांपल देता हूं, मेरे पास एक नंबर है वन, मैं इसमें क्या ऐड करूं कि आंसर जीरो आ जाए, ये आइडेंटिटी है। कौन सी? एडिटिव आइडेंटिटी है ना, जीरो एडिटिव आइडेंटिटी है या नहीं है? बताओ क्या ऐड करूं वन में, मेरे पास आंसर जीरो आ जाए, वन को जीरो में ऐड करूं तो आंसर तो वन ही रहेगा जी। आप बताएं यहां क्या ऐड करूं कि ये कैंसल हो जाए वन। देखिए बात से, एक बंदा है उसकी जेब में एक रुपया है, हाँ अब क्या करें कि उसकी जेब में जीरो रुपीज हो जाए, निकालने का क्या मतलब होता है, तो माइनस वन बोलते क्यों नहीं हो अब इसमें आप माइनस का निकाल ले, अबे वन प्लस माइनस वन, माइनस वन निकाल लो जी। जो है वो निकाल लो, समझ आया? तो इतना तेज दिमाग है तो बोलते क्यों नहीं हो, तो क्या होगा वन प्लस, साइन चेंज करेगा नहीं, वन माइनस वन का आंसर आ जाएगा जीरो। क्लियर हुआ नहीं हुआ? इसी तरह अगर मेरे पास माइनस टू हो, मतलब एक बंदे ने किसी के दो रुपए कर्ज देने हैं, तो क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए, हमें दो रुपए दे देने चाहिए उसे,
तो माइनस टू कर्ज खत्म होगा नहीं होगा, होगा ना। तो माइनस टू की एडिटिव आइडेंटिटी प्लस टू है और प्लस टू की माइनस टू है, इसकी एडिटिव आइडेंटिटी ये और इसकी ये है। अभी भी बात नहीं समझ आई, क्लियर हुआ नहीं हुआ। इसी तरह भाई मैट्रिसेस में भी तो होता है ना कि मेरे पास एक मैट्रिक्स है, गौर से सुने, मैं इसको ये कह देता हूँ 1, 2, 4, -9। बताएं मैं इसमें कौन सा मैट्रिक्स ऐड करूं कि मुझे आंसर नल मैट्रिक्स मिले। -1, -2, -4, +9। तो ये मैट्रिक्स कौन सा है, किसका नेगेटिव है? ए का नेगेटिव है भाई। तो जो ए का नेगेटिव होता है ना बेटा, उसको ए का एडिटिव इनवर्स भी कहते हैं। जैसे आप इन दोनों को ऐड करेंगे आंसर नल मैट्रिक्स आ जाएगा। तो ऐसे दो मैट्रिसेस जिनका एक दूसरे के साथ सम नल मैट्रिक्स आ जाए उन्हें एडिटिव इनवर्सेस कहते हैं। अभी भी बात नहीं समझ रहे, क्लियर हुआ? अब कंडीशन याद रखिएगा, अगर ए प्लस बी या बी प्लस ए, आंसर क्या हो? नल मैट्रिक्स। तो ये दोनों एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स होंगे। अभी भी बात नहीं समझ आई? कितना आसान एडिटिव इनवर्स निकालो। हाँ, एक आपके पास मैट्रिक्स है जी, ए, बंदा कहता है एडिटिव इनवर्स निकालो, पता है सारी इंट्रीज का साइंस चेंज कर दूंगा तो एडिटिव इनवर्स आ जाएगा। नहीं बात समझ आई? यही बाबा जी बात इन्होंने यहाँ पे करनी है कि ए आपके पास मैट्रिक्स है, मैं उसके अंदर कौन सा मैट्रिक्स ऐड करूँ बी कि मुझे आंसर नल मैट्रिक्स। ओ को नल मैट्रिक्स कहते हैं, जीरो मैट्रिक्स। तो ये जो बी होगा ऐसे मैट्रिक्स को एडिटिव इनवर्स आप ए कहेंगे, ठीक है। अब ये देखें, ये आपके पास क्या था, ए, मैंने उसमें बी ऐड करना है, ठीक है, मैंने उसमें क्या ऐड करना है, बी ऐड करना है कि मुझे आंसर नल मैट्रिक्स। आप तो बड़े, आप बहुत ज़्यादा माशाल्लाह आज अपना जहन यूज़ कर रहे हैं। जो मेरे पास पुराने बच्चे थे, ये मैंने काम उनको करवाया था, तो मुझे तो बताना पड़ा था कि बी कैसे निकालना पड़ेगा। देखो बी यहाँ पे क्या, इसका साइन यहाँ पे लेफ्ट साइड पे क्या प्लस है, उधर जाके माइनस हो जाएगा। अब देखे मैंने जीरो में से टू को माइनस किया, करते कराते अखीर पे बी खुद ब खुद नेगेटिव टू, 9, 0, -10 आ गया, ठीक है। मैंने फिर उन्हें निकालना सिखाया, ये कैसे निकालना है। देखिए मैं आपने डायरेक्ट बता दी ना कि सर ये कर लें, तो अगर नहीं आता आपको पता कि हाँ जी बी की जगह पे क्या लिखे, तो आप बी को यहाँ पे रहने दें, इस मैट्रिक्स को उठा के उधर ले जाए, तो क्या होगा, इसकी लेफ्ट साइड का साइन चेंज होगा, माइनस हो जाएगा, ऐसे ही है। फिर आप माइनस करें, 0 -2, 0 -9, 0 -0, 0 -10, क्लियर हो गया। अब माइनस टू आ जाएगा, देखें 0 -2, 0 +9, 0 -0, तो ये माइनस टू ही आ जाएगा, ये प्लस नाइन आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, ये -10 आ जाएगा। अब आप चेक करें, आपका मैट्रिक्स जो ए था उसकी एंट्रीज के साइन और इसकी एंट्रीज के साइन अपोजिट नहीं है, तो ये तो असल में ए का नेगेटिव है। तो जब आपने ए मैट्रिक्स में क्या ऐड करना है कि आपको आंसर नल मैट्रिक्स मिल जाए, तो वह नेगेटिव आ गई, यही ऐड करना है ना, समझ आया नहीं यार? तो लिहाजा उधर वाला बात याद रखें, एक ऐसा मैट्रिक्स जिसको किसी दूसरे मैट्रिक्स में ऐड करने से आपको आंसर में नल मैट्रिक्स मिले, हम उसे उसके आइडेंटिटी इनवर्स कहते हैं। मसला किसी को, ठीक है? कम्यूटेटिव लॉ बेटा, क्या इसके ऊपर कल इंशाल्लाह डिस्कशन करूंगा, कल मैं आपसे पूछूंगा एडिटिव इनवर्स क्या होता है, एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, एसोसिएटिव लॉ क्या होता है, ठीक है, एडिशन की क्या कंडीशन है, सब्ट्रैक्शन की क्या कंडीशन है, ये मोटी मोटी बातें आपको याद होनी चाहिए। इसी के साथ आज का लेक्चर हम क्लोज करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।